नमस्कार किसान भाई, ये मेरा 4 व्हील ड्राइव ट्रैक्टर है न्यू हॉलैंड एक्सेल 4710। इसमें देखिए फ्रंट व्हील में क्या क्या निकला है। बस निकला इतना सारा, ये देखिए दोनों तरफ है। डिफरेंशियल में देखते हैं, डिफरेंशियल में अच्छी खासी एयर जमी हुई थी मेरे इसमें, बहुत ये ज़्यादा एयर निकली उसमें से। बहुत कम चलने के बाद में भी इतना, लगभग 50 घंटे चलने के बाद में भी इतनी सारी एयर जमा हो गई उसमें, सिर्फ 50 घंटे में। ये देखिए कितनी सारी एयर जमा हुई है, कितनी आवाज़ आ रही है।